हेलो गाइज, देख सकते हैं हमारे काम चल रहा है। यह है राकेश जी, ये संतोष भैया और वो काजल भैया। ठीक है, हम लोग सिटी सेंटर में हैं, सेक्टर 4। दिन भर फांकी मारा है। इनको देख सकते हैं, ये हमारे टीम का सबसे बुजुर्ग व्यक्ति है और सबसे ज़्यादा काम करते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे है सिटी सेंटर। ये कंप्यूटर मार्केट है ना जी? हाँ, कंप्यूटर मार्केट, PSL।